हेलो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में। आज हम बात करने वाले हैं CRPF ACM टाइपिंग टेस्ट डेट के बारे में। तो दोस्तों, आप लोगों को बहुत सारे लोगों को शायद कन्फ्यूजन हो गया होगा कि CRPF ACM का रिजल्ट नहीं आ रही है, टाइपिंग टेस्ट का डेट नहीं दे रही है, क्योंकि इन सब का आंसर मैं आज की वीडियो में देने वाला हूँ। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिए। तो दोस्तों, CRPF ACM का डेट अभी इसलिए नहीं आ रही है क्योंकि टाइपिंग टेस्ट का इसलिए नहीं हो रहा क्योंकि सिर्फ ACM के साथ साथ इसका ASI स्टेनो का भी एग्ज़ाम हुआ था। तो ASI स्टेनो का एग्ज़ाम थोड़ा देर बाद हुआ था, तो CRPF वाले ये सोच रही है कि टाइपिंग टेस्ट और स्टेनोग्राफी टेस्ट दोनों का एक साथ करेंगे। तो ASI स्टेनो का और ACM का रिज़ल्ट एक साथ दे देंगे आप लोगों को, और टाइपिंग टेस्ट और स्टेनोग्राफी टेस्ट का एक साथ ले लेंगे। तो मतलब टाइपिंग टेस्ट का डेट अभी मेरे हिसाब से है कि आप लोगों का बहुत सारे लोग कमेंट करेंगे कि ऐसा नहीं है वैसा नहीं है। तो मेरे हिसाब से ये डेट बता रहा हूँ क्योंकि अभी मैंने जो रिसर्च किया है, मतलब जो मैंने देखा है, उसके हिसाब से डेट 1 मई 1 मई में रिज़ल्ट आ जाएगा। 1 मई में रिज़ल्ट आ जाएगा और आपका फर्स्ट वीक में ही, मई के फर्स्ट वीक में ही आप लोगों का टाइपिंग टेस्ट शुरू कर देंगे। तो दोस्तों, आप लोग टाइपिंग टेस्ट के ऊपर भी मैं एक वीडियो लाऊंगा कि टाइपिंग कैसे करना है। तो आप लोग प्रैक्टिस करते रहिए। और मतलब CRPF ACM का आप लोग तो पहले देख ही चुके हैं कि अभी फॉर्म आया, 1 महीने बाद ही आप लोगों का रिटन एग्ज़ाम हो गया। तो CRPF वाले बहुत स्पीड में काम करते हैं। तो लेट होने का कारण यही था कि ASI स्टेनो और ACM का एक साथ टेस्ट कर लेंगे और इसलिए एक साथ ही उनका रिज़ल्ट देंगे। तो दोस्तों, ये छोटा सा वीडियो था कि बहुत सारे मैंने यूट्यूब में बता रहे कि ऐसा होगा वैसा होगा, लेकिन कुछ नहीं है कि आपके फर्स्ट वीक में ही आप लोगों को कुछ ना कुछ नोटिस मिल जाएगा। तो आप लोग प्रैक्टिस करते रहिए। बहुत सारे लोग बहुत सारे बात बोलेंगे, उनको नहीं सुनना है। तो आप लोग बस प्रैक्टिस करते रहिए। जय हिंद, जय भारत।